नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल जीत इलेक्ट्रिशियन एंड प्लम्बर में। दोस्तों मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना। दोस्तों आज हम पंखा एक रिपेयर करेंगे। दोस्तों बहुत दिनों बाद हमारे पास एक पंखा आया है। देखिए दोस्तों, ये पंखा है, सूर्या कंपनी का पंखा है दोस्तों। देखिए, और इसमें आवाज आ रही है, देखिए साउंड आ रही है दोस्तों। तो इसे हम रिपेयर करेंगे, खोलकर क्या मिस्टेक है दोस्तों। ठीक है, चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये सूर्या कंपनी का पंखा है, 48 इंच का पंखा है दोस्तों। और ये पंखे को 2 साल हो चुके हैं दोस्तों, 2 साल से ऊपर, क्योंकि कंपनी देती है 2 साल की वारंटी देती है दोस्तों। उसके बाद कंपनी अगर कोई फॉल्ट आता है तो रिपेयर कर नहीं देती है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। जब ये घूम रहा है तो दोस्तों इसमें कर की आवाज़ आ रही है और बहुत ही बेकार आवाज़ आती है दोस्तों, जैसे नींद नहीं आती है। बहुत ही ऐसा आवाज़ कर की आवाज़ से डिस्टर्ब होता है। तो इसे दोस्तों हम रिपेयर करेंगे, देखेंगे दोस्तों इसमें आवाज़ क्यों आ रही है। ओके दोस्तों, चलिए इसे खोलते हैं। पहले इसे खोलने के लिए पहले दोस्तों मैं पहले आपको इसको चेक करा देता हूँ। देखिए दोस्तों कैसी आवाज़ आती है इसमें। देखिए दोस्तों, ये सीरीज बोर्ड है, इस पर चेक करके मैं आपको बताता हूँ इसकी आवाज़ कैसी आती है। ये देखिए दोस्तों, ये ऐसी आवाज़ आ रही है दोस्तों। ये आवाज़ बढ़ती जाती है जैसे जैसे पंखा गर्म होगा उसके हिसाब से चलते चलते। तो दोस्तों इसे हम अब खोलेंगे। आपको पता ही होगा, इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पंखा को खोलने से पहले इसके जो कनेक्शन है उसे आप खोल लीजिए। और इसे आप खोलने से पहले ध्यान रखना कहाँ कहाँ पर आपने किया है, नहीं तो जो टेक्नीशियन है उनको तो पता है कि कैसे कनेक्शन होता है, लेकिन जो घर पर रहते हैं उनको ऐसे कोई ज़्यादा जानकारी नहीं होती कैसे फिर फिटिंग करना है रिपेयर होने के बाद। इसलिए दोस्तों मैं बता देता हूँ कि कनेक्शन देख लेना पहले आप कैसे कैसे लगा है, उसके हिसाब से फिर खोल के ये अलग कर लेना इसके कैपेसिटर स्टैंड। देखिए दोस्तों, ये कैपेसिटर स्टैंड मैंने इसका खोल लिया है, कनेक्शन खोलकर। अब इस पंखे को ओपन करने के लिए हमें ये 3 स्क्रू खोलना पड़ेगा। ओके दोस्तों, इसे स्क्रू खोल लेंगे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। देखिए दोस्तों, ये तीनों स्क्रू मैंने खोल लिए हैं। अभी इस टॉप को पकड़ के ऐसे उठाएंगे, ये आराम से निकल जाएगा। इसके नीचे देखिए दोस्तों, ये स्प्रिंग होती है, ये आराम से निकल गया। अगर नहीं निकले तो टाइट है दोस्तों, तो फिर इसके दोनों बीच में स्क्रू ड्राइवर डालकर ऐसे ऊपर करेंगे तो आराम से निकल जाएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये नीचे का टॉप है। और अभी इसे खोलने के लिए हमें इसके जो कनेक्शन वायर है वाइंडिंग के, इसको पाइप से ऊपर लेना पड़ेगा। इसके जो रॉड है उसके में देखिए दोस्तों, इसका ये टॉप मैंने निकाल लिया है, ये देखिए दोस्तों। और इसे खोलते हुए ठोकना पड़ा दोस्तों, क्योंकि बहुत ही टाइट था। तो इसकी मैं वाइंडिंग चेक कर लेता हूँ एक बार। जो इसकी वाइंडिंग है, ये कहीं शॉर्ट तो नहीं हो गई है। वाइंडिंग तो सही दिखा रही है, लेकिन बॉडी को भी टच करके देख लेंगे। और देखिए दोस्तों, ये बॉडी शॉर्ट दिखा रही है। जो इसके पेपर है ना दोस्तों, जो इसमें वाइंडिंग में जो पेपर यूज़ करते हैं, ये देखिए दोस्तों, ये पेपर झड़ चुके हैं। तो कहीं से ये वाइंडिंग शॉर्ट हो चुकी है। ये जब पंखा ज़्यादा पुराना हो जाते हैं दोस्तों, तो ये वाइंडिंग कड़क हो जाती है पेपर की, तो ये झड़ने लगते हैं खोलने के टाइम। तो इसे अब ये वाइंडिंग को हमें नया करवाना पड़ेगा दोस्तों। इसको वाइंडिंग को नया करवाने के बाद फिर इसे हम फिट करेंगे। और जो आवाज़ आ रही थी दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये ऊपर का जो टॉप थी बेरिंग की, ये इसमें आवाज़ आ रही थी दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, आवाज़ आ रही है ना, ये इसमें आवाज़ आ रही थी। अब इस बेरिंग को हम चेंज कर देंगे दोस्तों। और ये नीचे की बेरिंग है दोस्तों, ये सही है, इसमें कोई आवाज़ नहीं है दोस्तों। ओके दोस्तों, जब इसकी वाइंडिंग पूरी हो जाएगी, वाइंडिंग करने के बाद हम इसको फिटिंग करेंगे दोस्तों।
देखिए दोस्तों, ये पंखा हमारा वाइंडिंग कर कर रेडी हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, इस पे डेट भी डाल चुकी है आज की। और ये है इसकी लीड वायर। कंपनी की तरफ से 3 वायर निकलती है और जब हम नया वाइंडिंग करते हैं दोस्तों तो इसमें 4 वायर निकालते हैं। ओके दोस्तों, अब इसे हम फिटिंग करेंगे। ये देखिए, मैंने ये बेरिंग धोकर साफ करके इसमें ग्रीस व्रीस सब भर के लगा लिया है दोस्तों, दोनों भी। अब इसे हम फिटिंग करेंगे दोस्तों। सबसे पहले ये ऊपर का टॉप इसका फिट करेंगे दोस्तों। इसे ऐसे रखकर इसके ऊपर इसे ऐसे फिटिंग करेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने ये ऊपर का टॉप अभी फिट कर लिया है। उसके बाद हम इसके नीचे का बेस फिट करेंगे दोस्तों। इसमें जो स्प्रिंग लगी थी वो लगा लिया दोस्तों मैंने। अब इसके नीचे का बेस आराम से फिट करेंगे। देखिए दोस्तों, ये नीचे का टॉप भी मैंने फिटिंग कर लिया है। अब इसे 3 स्क्रू है, इसको फिट कर लेंगे लगा के आराम से। धीरे धीरे तीनों स्क्रू एक एक करके टाइट करेंगे, थोड़ा थोड़ा। एक साथ में एक ही स्क्रू नहीं टाइट करना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये बॉडी पूरी मैंने फिट कर ली। उसके बाद मैंने कैपेसिटर का स्टैंड लगाकर कनेक्शन इसमें कर दिया। इसको मैं चेक कर फिर इसके कनेक्शन कर दूंगा। ओके दोस्तों, ये देखिए, मैंने पूरा कनेक्शन भी कर लिया है चेक करके। कनेक्शन मैंने दिखा पाया दोस्तों आपको क्योंकि चेक करके, क्योंकि मेरे एक हाथ में मोबाइल है, इसके लिए मैं नहीं दिखा पाया दोस्तों। ओके दोस्तों, ये हमारा पंखा पूरी तरह रेडी हो चुका है। अभी हम इसको कस्टमर के घर पर लगाकर चेक करके वहाँ पर लगा देंगे। ओके दोस्तों, आप भी इस तरह से आपका पंखा या ख़राब हो चुका हो तो रिपेयर करा सकते हो दोस्तों, टेक्नीशियन को बुलाकर और इलेक्ट्रिशियन को। ओके दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना दोस्तों